આઠ મહિનાથી થઈ રહી છે દિવસ રાત ડ્રેનેજ પાણી નીકળે છે જાણે કે નદી વહેતી હોય તેવા દ્રશ્યો સર્જાયા છે અને સ્થાનિકો મહિલાઓ દ્વારા તે બાબતનો વિરોધ નોંધાવવામાં આવ્યો પાછલા આઠ મહિનાથી ડ્રેનેજનો નિકાલ નહીં આવતા મહિલાઓ દ્વારા ચીમકી ઉચ્ચારવામાં આવી કે જો આનો કાયમી નિકાલ હવે નહીં આવે તો વોર્ડ ઓફિસ પર પહોંચીને હલ્લાબુલ કરવામાં આવશે સ્થાનિક મહિલાઓનું કહેવું છે કે છેલ્લા એક વર્ષથી આ ત્રાસ સહન કરી રહ્યા છે ડ્રેનેજની વાસ ઘરોમાં આવે છે જમતી વખતે પણ ઘરોમાં ડ્રેનેજની વાસ પ્રસરે છે અને નાના બાળકો ઘરમાં બીમારીના ભરડામાં સપડાયા હોય આ દુર્ગંધના કારણે તેવી માહિતી તેઓ દ્વારા જણાવવામાં આવી रिपोर्ट नजीर शेख साथ है कैमरामैन आरिफ सैयद वडोदरा हाँ याकुतपुरा चूड़ी वाली गली के पीछे का हिस्सा है यहाँ से यहाँ पे बरस से गटर भराती है कि जिसका कोई नि, निकाल आता है नहीं आते और चले जाते सलिए मार के तो ये साफ कराओ नहीं तो फिर हम आके ना वहाँ हल्ला बोल करेंगे कितना टाइम से दिया समस्या एक बरस थी

એવું ચાલે છે કાયમ સાબરમતી જેવું રહી છે તો તમારી શું માંગ શું છે હવે હા અમે સાવ નઈ ચાલે ઓફિસ જઈને અમે हल्ला બોલ કરીશું આઈને સાફ કરી છે આઈને કાયમની આ કાયમના જનજત મિટાઈ દે बस हमको यही प्रॉब्लम है कि ये जो पानी जाता है इधर रात दिन का पानी ये निकलता ही रहता है गटर का इतनी गंदी बात आती है हमारे से ना रह हम ना रह सकते ना सो सकते बच्चे बीमार बीमार हो गए इतनी गंदी बास आती है पूरा दिन पहले तो रात में निकलता था शाम को पानी आता था अब तो पूरा दिन निकलता रहता है कितना टाइम समस्या ये पहले पिछले एक साल से यही प्रॉब्लम चल रही है इतना पानी निकलता है कि अब तो इतनी बात आती है कि हम घर में बैठ के खाना भी नहीं खा सकते इतने कोई मेहमान आता है हमारे घर में कुछ प्रसंग होता है है, हमको बार-बार सोचना पड़ता है कि हम करिए रजुआत नहीं आता इसका। तब बस अब हमारे को इसका जल्दी से जल्दी निकाल चाहिए अगर कुछ नहीं होएगा तो फिर हम हल्ला बोल देंगे क्योंकि हमने बहुत बार कम्प्लेन भी करी है बहुत बार किया भी है आते चलिए मारते चले जाते फौरन पीछा तुरंत तो वो लोग जाते ही पानी चालू हो जाता है हमको ये निकाल चाहिए जल्दी से जल्दी इसका निकाल चाहिए क्योंकि अब हम पूरा बिल्कुल कंडा लच गए हम लोग एकदम थक गए गंदगी से इतना रास्ता भी पूरा बंद हो गया पत्थर भी इतने था रही था रही था। ऊंचे नीचे पत्थर है। पत्थर का भी इतनी अर्जी कोई गली में या भी आता नहीं। कोई नहीं। कोई कुछ करता ही नहीं आते देखते चले जाते। फिर में कोई भी नहीं है कितनी गंदगी देखो तुम ना देखा देख सकते कितनी गंदगी इधर बाजू पे देखो ये ये पूरा रास्ता ही नहीं है हम इधर से अगर हमको जाना होता है अब ये बुजुर्ग लोग कैसे जाएंगे हम तो फिर भी इधर से चले जाए बुजुर्ग लोग कैसे जाएंगे हमको जाना होता है हमको दस बार सोचना पड़ता है हम गली में से बाहर भी नहीं निकल सकते इतना हमको सोचना पड़ता है इधर से जाने आने में। इतनी गंदगी है ये देखो यहाँ पे से देखो निक, निकलता ही रहता है पूरा दिन ये पानी निकलता रहता है ये रोज का है हमने कितने पिछले एक साल से हम कंप्लेन करते कोई इसका निकाल आता नहीं है कुछ भी नहीं होता इसका बस अब इसका निराकरण चाहिए हमारा अभी ये नहीं होगा अगर नए पाइप नहीं नाखेंगे नहीं करेंगे हम वार्ड ऑफिस पे जाएंगे पूरी मोहल्ले की लेडीज जाएंगे अल्लाह बोल સમાચારોની અવનવી અપડેટ માટે જોતા રહો સેક્યુલર ગુજરાત ન્યૂઝ સાથે સેક્યુલર ગુજરાત ન્યૂઝ ચેનલને લાઈક શેર અને સબ્સ્ક્રાઇબ કરો અને બેલ આઇકન દબાવીને સમાચારોની ઝડપી માહિતી મેળવો